दोस्तों, एक मर्तबा मक्का में एक बुत से आवाज़ आने लगी और वो कहने लगा, लोगो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं हैं, उनकी तस्दीक मत करना। माअज़ अल्लाह, जिसके घर में ये बुत था उसका नाम वलीद था। वलीद बहुत खुश हुआ। दूसरे दिन सबको जमा किया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बुलाया। लेकिन जैसे ही हमारे नबी तशरीफ़ लाए तो बुत में एक हरकत पैदा हुई और आवाज़ आई, ए मक्का वालों, तुम ये बात जान लो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। इनकी हर एक बात सच्ची है और तुम्हारे बुत झूठे हैं। अगर तुम इस सच्चे रसूल पर ईमान ना लाओगे तो जहन्नम की आग में जाओगे। ये सब सुनकर वलीद ने अपने बुत को ज़मीन पर फेंक दिया। बाद में एक जिन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कहा कि कल एक काफिर जिन इस बंदे बुत में घुस गया। ये सब कह रहा था, मैंने उसे कत्ल कर दिया और आज जो कुछ कहा था मैंने ही कहा था।